रहमान आज आपके लिए स्पेशल और यहाँ बहुत किस्म की चीज़ें वगैरह भी मिलती हैं। आज का सारे लोग शॉपिंग करने के लिए और एंजॉयमेंट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें। हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ बनाते रहा करेंगे। वीडियो में स्किप मत किया करें, वीडियो की फिल्म देखा करें, आपको इंशाअल्लाह मज़ा आएगा। हमारा फैमिली चैनल है, ये देखते हैं मंडी के अंदर एंटर हो रहे हैं। माशाअल्लाह आप देख सकते हैं आपके सामने बेहतरीन किस्म की कैट्स मुख्तलिफ कलर्स में आई हुई हैं और 10,000 रेगुलर कलर्स की अलग किस्म की कैट्स थी। देख सकते हैं आप माशाअल्लाह सब लोग यहाँ पर एंजॉयमेंट करने के लिए आते हैं और अपने बर्ड्स बेचने के लिए और खरीदने के लिए आता है। ये देख सकते हैं तकरीबन 10,000 रुपये का दे रहा था। बहुत बेहतरीन वाइट कलर में रेड आइस में चेक करेंगे मुख्तलिफ किस्म की बर्ड शार्क्स बर्ड्स के पाँच और वीडियो वगैरह भी लगती है। ये लेकिन बैंटम देखिए अच्छे मुख्तलिफ ये देख सकते हैं पट्ठा आपको नज़र आ रहा है। ये पट्ठे का जो 2500 रुपये में मिल जाता है। मुख्तलिफ किस्म के अच्छे बर्ड्स बताती है। हमारा चैनल जो है बस बर्ड्स एंड एनिमल्स का है और इसके अलावा हम लोग भी बनाते हैं। कभी ये वाले ले आते जिनको आगे सुनाते नहीं आता, कभी 12 ले आता, कभी कौन सा ले आता, कभी कौन सा बहुत बड़ा। उसको लेकर भेज सकते नहीं धूम नहीं है तो बहुत ही आदमी है। लायर प्रेजेंस का वैरायटी 800 से लेकर 5,000 रुपये तक के 20 तरह से हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है। हमारी वीडियो पूरी अच्छा व्यक्त करता है अल्लाह का, इसलिए लोग उसे पसंद करते हैं।
इसके 2000 रुपये की पेड़ मांग पिछले साल लेकिन मैं फकी का रेट नहीं बताया, बाकी हर शह महंगी हो गई है। फकी का पुराना ही रेट है 50 रुपये का। मैदे ऐसे अनमोल फकी ने मैदे की फकी की डब्बी की कीमत है सिर्फ 50 रुपये। प्याला यखनी का पीसो तक प्याला भी 50 रुपये दे और यखनी की डब्बी जनाब करे 200 रुपये की। इस तो अलावा दो किस्म के कैप्सूल साढ़े अलहमदुलिल्लाह अरसे तो मशहूर ने ना मंडिया में। जिस बुजुर्ग जवान के गोडे में दर्द है, लके में दर्द है, पट्ठे कमजोर ने, जोड़ सारे दुखते ने, हर को नशा की वजह तो एक ही लता में दर्द हो जवान आता है मैं वो इलाज की करे इंशाल्लाह। आजमाइश शर्त 10 कैप्सूल 100 रुपये दिन, 20 कैप्सूल 200 रुपये दिन। इस तो बाद जनाब जिस बंदे यहाँ जिसम में सूखी खारिश है कंबल चादर रजाई गर्म हो के सारा जिसम खारिश कर तरह बड़ निकल आते वजूद तिड़कता है खारिश कर करके जो सारा रस्ता लाल हो गए ते सारी खून की खराबी है, एलर्जी है। इंशाल्लाह उस हस्ते अबे मुसफ़ी खून खारिश दियाँ यूनानी देसी गोलियां ने बूटियां तो खुद तैयार करवाने ए डब्बी जनाब 100 रुपये की मिलसी ने 20 गोलियां दा देने दियाँ। अगर तुसा दावी दी खारिश की बीमारी है तो एक डब्बी खाए सब कुछ मिलता है। तो जमान फार्म चैनल को सब्सक्राइब लाजिम करें। अल्लाह हाफिज़।